गाइस, दिस इज़ अरमान एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई नो कि मैं बहुत टाइम के बाद ब्लॉग शूट कर रहा हूँ, बट कोई नहीं, थोड़े काम में बिजी था मैं और मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था एक्चुअली किसी भी ब्लॉग को रिकॉर्ड करने के लिए। बट इस वीडियो में बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है क्योंकि रिवर राफ्टिंग के लिए हम लोग जाने वाले हैं। 2 दिन का एक्टिविटी है और ऑफिस ट्रिप था, इसलिए मैं इस वीडियो को 2 पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ, डे 1 डे 2। तो आई होप कि आप दोनों पार्ट देखें तो आप सबको ज़्यादा मज़ा आएगा आपको वीडियो देखने के लिए। एंड सेकेंडली, और कमेंट बॉक्स में कुछ भी कमेंट करने से पहले कि ट्रैवलिंग का पार्ट इतना क्यों दिखा दिया, ये सारी चीज़ें इतनी क्यों दिखा दिया, जो लोग सिर्फ वहाँ का प्लेस और जो एक्टिविटी हुई जो हमने की वो देखना चाहते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका टाइमलाइन दे दूँगा, तो आप उसके अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। ये एक ऑफिस ट्रिप है तो मुझे सारी चीज़ें इंक्लूड करनी थी, तो ये पूरी जर्नी मैंने रिकॉर्ड की है, इस वजह से वीडियो थोड़ा लंबा हो गया। सो विदाउट एनी फर्दर डू स्टार्ट करते हैं। हाय, वेरी गुड मॉर्निंग गाइस। इट्स 7 o'clock राइट नाउ और मैं लोकेशन पे हूँ। हम लोग का डिसाइड हुआ था कि हम लोग बोरीवली में मिलेंगे एंड देन 8 बजे का हमारा बस है, तो हम बस से जाएंगे। अभी बाकी सारे लोग आ रहे हैं, अभी फ़िलहाल तो मैं यहाँ पे अकेला ही हूँ। आई एम सुपर एक्साइटेड क्योंकि बहुत टाइम के बाद मैं व्लॉग शूट कर रहा हूँ, तो मैं थोड़ा जल्दी पहुँच गया। वो सब लोग आएंगे, जैसे आते मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूँ उन लोग से भी, एंड देन पूरा व्लॉग देखिए। मौसम भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, इतना ज़्यादा ठंडी नहीं है। लेट्स सी कि वहाँ पे क्या होता है। सो गाइस, जब तक वो लोग आते हैं मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ कि हम लोग कहाँ पे जा रहे हैं। हम लोग जहाँ पे जा रहे हैं इट्स नियर पाली, और वहाँ पे हमें 3 बजे चेकिंग करना है। देन उसके बाद वहाँ पे स्नैक्स सर्व होंगे और बाकी सारी एक्टिविटीज़ होगी, कैंप फायर वगैरह वो सारी चीज़ें होगी। तो जैसे भी होगा मैं आपको जितना हो सके उतना रिकॉर्ड करूँगा, इस ब्लॉग में शूट करने की कोशिश करूँगा। और नेक्स्ट डे जो है हमारा रिवर राफ्टिंग होगा, और मैं इस तरह की ट्रिप पे पहले कभी गया नहीं हूँ, सो आई एम वेरी एक्साइटेड। और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जितना भी मैं शूट कर सकूँ और आपको बता। सो गाइस, फ्रेंड्स लोग आ चुके हैं। आधे लोग हैं, आधे लोग पीछे, अभी वो लोग आ रहे हैं। हम लोग बस की तरफ जा रहे हैं। हाँ, हम लोग यहाँ से राइट जा रहे हैं, फिर वहाँ बस खड़ी है ना, वहाँ जा रहे हैं। बस है इसमें हम लोग जा रहे हैं। अरे वो कूदेगा नहीं, आगे ही बैठो तुम लोग। सो गाइस, हम लोग बस के अंदर है। थैंक गॉड बताया तुमने। What is up? क्या बोले सब लोग? MMA बनता है मालूम है, मचाएंगे जो नहीं नाचते उसको भी नचाएंगे। कुछ लिखा है पब्लिक को दे दूंगा ध्यान तेरा। तेरा भाई नहीं
6 in the morning जी भर के नाच ले बेबी नाच नाच के तोड़ दे सैंडल आंटी पुलिस बुला लेगी तो यार तेरा कर लेगा बल्कि पब्लिक के 8-10 लोगों ने उनको तमगाए हुस्न कारकर्दगी दिया। उनमें मुझे यासीन भाई ने बताया कि एक नाम आपका भी था। अब तो बात करें आप तो मैंने कहा कि भाई जब आपका नाम है तो इस नाते से मैं यहाँ पर इस प्रोग्राम में, वरना मेरा इस प्रोग्राम में क्या ताल्लुक। आप फजूल बात पर यहाँ आप करते सियासी बातें। जो सवाल आपसे किया जाए सिर्फ उसका जवाब दें और ये सुनी सुनाई बातों पर यकीन मत करें। हे गाइस, तो अभी हम लोग यहाँ पे खपोली में साईनाथ होटल है, यहाँ पे रुके हैं नाश्ता करने के लिए। यहाँ पे नाश्ता करेंगे और उसके बाद निकलेंगे। Guys, it's 2:40, 2:50 around, and we have reached to the location right now. बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही प्यारा है। मेंटेन काफ़ी अच्छे से किया हुआ है। मैं कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आई डोंट नो कि कैमरा जस्टिस कर पाएगा या नहीं, बट बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। हमने यहाँ पर टोटल 3 रूम बुक किए हुए हैं। एक लेडीज़ के लिए है और बाकी के 2 जेंट्स के लिए। यहाँ पे एक लेडीज़ के लिए है और यहाँ के दोनों रूम हमारे। बहुत ही खूबसूरत है। काफ़ी डेकोरेटिव भी बनाया हुआ है, जैसे आप देख सकते हैं। वहाँ पे साइकिल्स टंगी हुई है। इस साइड में ऐसे कलरफुल व्हील्स रखे हुए हैं। और यहाँ पे जो बाइक रखी हुई है, अगर आपको कुछ भी लाना हो मार्केट से तो आप इन लोगों को बोल सकते हैं, तो ये आप बाइक देंगे आपको और इनका एक बंदा साथ में होगा और आप मार्केट जाके कुछ भी अगर आपको लाना है तो लेकर आ सकते हो। ये यहाँ का किचन एरिया है। और ये लाइफ जैकेट्स रखे हुए कयाकिंग के लिए। ये प्लेस है जहाँ पे खेल सकते हैं, कोई भी एक्टिविटी कर सकते हैं जो आपको करनी हो। बैडमिंटन इनके पास रहता है, बैट बॉल इनके पास रहता है, वॉलीबॉल भी इनके पास अवेलेबल भी है। अरमान के यूट्यूब चैनल पे के जो 2 रूम है और एक रूम इधर वाला है, ये हमारी टीम है बीडेव की कंपनी। हम लोग हमारा कंपनी रिट्रीट करने आए हैं। वो है श्रेया, ये है अजय, ये मेरी कंपनी है, मेरा नाम है गुंजन। थैंक यू सर। और ये बहुत अच्छा इंसान है अरमान। ये बाहर से ये जो आ रही है इनके मैनेजर है, इनका नाम है वैभव। या है मैं बहुत खुश इट्स अ हूँ। नेचर प्लेस। कैसा लगा आपको प्लेस? बहुत अच्छा। आई एम गोइंग टू प्ले क्रिकेट नाउ। अकेला खेलने वाले ये नहीं सब लोग आ रहे हैं। सोने के लिए कोई नहीं आया है। मैं आपको रूम दिखाता हूँ अभी आपको। वो ऐसा नहीं था सास बहू का सीरियल। ये रूम्स है। एक रूम में 5 लोग। ब्यूटीफुल रूम है आप।
एसी है, टीवी है, स्मॉल फ्रिज, रेफ्रिजरेटर, और यहाँ पे मैं आपको इसका वॉशरूम बता देता हूँ। दैट्स मी। हाय। टॉवल है, शावर है, हाय। ये जिग्नेश है। कैसा लगा आपका रूम? बहुत अच्छा। यहाँ पे गाइस किसी को हाय वाय बोलना है? गाइस हाय कर दो। भाई अब्दुल बहुत ही गंदा लॉन्ग कर रहा है, तो प्लीज सब्सक्राइब करो इस चैनल को। उसमें म्यूट करके टोन डाल सकता हूँ मैं कुछ भी। हाय। ये कायाकिंग की बोट है जो अभी हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी होने वाली है। ये दो टाइप की आती है, एक में सिंगल बंदा बैठ के चला सकता है और दूसरे में दो लोग बैठ सकते हैं। रहे या ना रहे कल, कल याद आएंगे ये पल, पल ये है प्यार के पल। चल आ मेरे संग चल, चल
जिंदगी कल मिल जाए तो होगी खुशनसीबी। हम रहे या ना रहे याद आएंगे ये पल। हम रहे या ना रहे कल, कल याद आएंगे ये पल, पल ये है प्यार के पल। चल आ मेरे संग चल, चल सोचे क्या हम रहे या ना रहे कल, कल याद आएंगे ये पल, पल ये है प्यार के पल। सो गाइस अभी हम लोग कायाकिंग कंप्लीट करके अपने रूम में आए हैं। वी जस्ट टुक अ शावर, अभी शावर लिया हम लोग ने। अभी बाहर एक एक्टिविटी होने वाला है और सारा एरिया एकदम अच्छे से लिट अप हो गया। तो ऑसम जगह है, कोई भी ट्रिप कर सकता है, बहुत अच्छा है, एक्चुअली बहुत अच्छा है। अभी पूरा एरिया अच्छे से लिट अप हो गया। सो नाउ वी कैन सी। आई होप कि कैमरे में सब कुछ आ जाए। ये पीछे का एरिया है, दैट्स द ग्राउंड वन। हो जाऊंगा कुछ, हो जाऊंगा तो मैं तो यार रह जाऊंगा। मैंने किया ये इकरार किया। सो गाइस ये यहाँ का खाना है, रात का खाना खा रहे हैं हम लोग। वेज नॉन वेज दोनों है यहाँ पे। स्वीट्स में जलेबी था। सब लोग बहुत थक चुके हैं और कल के लिए थोड़ी एनर्जी भी बचा के रखना है। कल मेन टास्क है रिवर राफ्टिंग वाला। आप भी टेस्ट करो।